अस्सलामुअलैकुम दोस्तों ये मेरे पास ना एलजी की वॉशिंग मशीन आई थी टॉप लोडर। इसके वाल जो है ना, इनलेट वाल, वो पानी नहीं अंदर ले रहे थे, तो ये वाल ख़राब थे इसका 1E का एरर आ रहा था। ये चेंज किए, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गए। और ये अभी फिट बंद कर रहे हैं। तो आपको ये जब कभी प्रॉब्लम आए तो निकाल लिया करें ऐसे। तो मेरे सब्सक्राइब को चैनल करें। बस ये ख़राब थे, ये वाल ख़राब थे, इनलेट वाल ये बदल दिए। 1E एरर ख़त्म हो गया। ताकि मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स करें।